Assalamu alaikum, dear students. Myself Farooqi Kubra, and today I'll teach you biology, chapter number 11, study of animal type, that is cockroach. All of you know cockroach very well. बचपन से आप इसे देखते हुए आए हुए हैं. So most of the characteristics you know very well. So today we'll see about the systematic position, habit and habitat, then external morphology of the cockroach. So first of all, about the habit and habitat. So cockroaches are omnipresent. Omnipresent means present everywhere. Cockroaches are omnipresent means they are present everywhere. जैसे ओमनीवरस होता है वैसे ही वर्ड है ओमनी प्रेजेंट मीन्स दे आर प्रेजेंट एवरीवेयर ऑल ओवर द वर्ल्ड. देन इट प्रिफर्स डैम एंड मॉइस्ट प्लेसेस. ये ज़्यादा मॉइस्ट प्लेसेस में रहना पसंद करते हैं. देन दे आर ओमनीवरस. ओमनीवरस मिक्स टाइप ऑफ फूड दे आर टेकिंग. We can't say that they are herbivorous. So omnivorous, so mixed type of food they used to take. Then they are nocturnal means they comes at night for the feeding purpose, means they are active at night. And they are cursorial means their legs are adopted for running. Zoological name of cockroach is Periplaneta americana. जो brown color का आप लोग cockroach देखते हैं घरों में अक्सर नज़र आता है. So that is Periplaneta americana. Then the other species are Blatta orientalis and Blatta germinica. So these are the common species that are found in India. Now about the systematic position of cockroach. So systematic position में हम सबसे पहले क्या लेंगे? Kingdom Animalia. We'll first about the kingdom. So कौन से kingdom में आएगा ये? Animalia means these are animals. और इसमें क्या होता है? Cell wall is absent and हेट्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन. इस बेसिस पर हम इन्हें कौन से इसमें रखते हैं? एनिमेलिया में. सो इनके सेल वॉल एब्सेंट होते हैं और दे आर हेट्रोट्रॉफिक इन न्यूट्रिशन. अब हेट्रोट्रॉफिक क्या होता है? ये अपनी फूड खुद तैयार नहीं कर सकते. दे कांट प्रोड्यूस इट्स ओन फूड. इनसेट taking nutrition from other sources, mainly plant and animal matter. So that is heterotrophic. यानी वो अपनी ग़िज़ा ख़ुद तैयार नहीं कर सकते और इसके बदले वो क्या करते हैं? न्यूट्रिशन कहाँ से हासिल करते हैं? प्लांट्स और अदर एनिमल्स से. तो ये हो गया किंगडम. तो किंगडम कौन सा रहेगा इसका? एनिमेलिया. ना अबाउट दी फाइलम. सो फाइलम कौन सा रहेगा? अर्थ्रोपोडा. सो वर्ड अर्थ्रोपोडा is derived from the two words. Ortho means jointed and poda means legs. So arthropoda means jointed appendages are present in these animal. Aur iske alawa kya characters hoti hai arthropoda ke? Body is segmented. Aapko unki body par segments nazar aayenge. Segments yani linings that are present outside the body of the animal as well as inside the body of the animal. If we cut the animal, the linings which are present outside the body of the animal get coincide with the linings present inside the body of the animal. So that animals are known as segmented animal. Then chitinous exoskeleton is present. Unki body par exoskeleton hota hai and that is made up of chitin. So that is chitinous exoskeleton. So यहाँ पर phylum क्या हो गया? Arthropoda. और उसके arthropoda के characteristics क्या क्या देखे हमने?
अर्थ्रो मीन्स जॉइंटेड एंड पोडा मीन्स लेग्स, यानी इनमें जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं या जॉइंटेड लेग्स होते हैं। बॉडी सेगमेंटेड होती है और एक्सोस्केलेटन काइटिनस होता है। देन क्लास इंसेक्टा, नेक्स्ट इज क्लास, कौन सी है क्लास? क्लास इंसेक्टा। अब इंसेक्टा के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? टू पेयर्स ऑफ विंग्स एंड थ्री पेयर्स ऑफ वॉकिंग लेग्स आर प्रेजेंट। सो ऑन द बेसिस ऑफ दीज कैरेक्टर्स वी कैन पुट कॉकरोच इन क्लास इंसेक्टा। कौन से है वो कैरेक्टर्स? टू पेयर्स ऑफ विंग्स आर देयर एंड थ्री पेयर्स ऑफ वॉकिंग लेग्स आर देयर। एंड जीनस, जीनस कौन सा रहेगा? हमने उनका उसका नाम देखे थे, पेरी प्लैनेटा अमेरिकेना। तो जीनस क्या रहेगा? फर्स्ट वर्ड, दैट इज पेरी प्लैनेटा। और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या रहेंगे? नॉक्टर्नल। तो नॉक्टर्नल हमने अभी देखे, क्या होता है नॉक्टर्नल? दे आर एक्टिव ड्यूरिंग नाइट टाइम और दे कम्स एट नाइट फॉर फीडिंग पर्पज। एंड अनदर कैरेक्टरिस्टिक्स इज स्ट्रेट विंग्स, उनको जो विंग्स होते हैं वो स्ट्रेट होते हैं। सो दैट्स वाई दे आर कॉल्ड एज पेरी प्लैनेटा, जीनस इज पेरी प्लैनेटा। एंड स्पीसीज अमेरिकेना, मीन्स ओरिजिन इज इन द कंटिनेंट ऑफ अमेरिका। सो दैट्स वाई स्पीसीज इज अमेरिकेना। सो दैट इज सिस्टमेटिक पोजिशन ऑफ कॉकरोच। क्या क्या देखे हमने इसमें? किंगडम एनिमेलिया, फाइलम अर्थ्रोपोडा, क्लास इंसेक्टा, जीनस पेरी प्लैनेटा एंड स्पीसीज अमेरिकेना। सो दैट इज अबाउट द सिस्टमेटिक पोजिशन। अब हम हमारा नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, दैट इज एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी। तो इसके कैरेक्टर्स आप लोग भी खुद बता सकते हैं। सो कॉकरोचेस हैज एन इलोंगेटेड बायलैटरली सिमेट्रिकल बॉडी। बायलैटरल सिमेट्रिकल बॉडी क्या होती है? हमने ये पढ़े हुए हैं किंगडम एनिमेलिया में, हमने सिमेट्री पढ़े हुए हैं। सिमेट्री क्या होती है? व्हेन द एनिमल कैन बी डिवाइडेड इनटू टू और मोर इक्वल हाफ्स, देन एनिमल्स आर नोन एज सिमेट्रिकल एनिमल। एंड बायलैटरली सिमेट्रिकल, बायलैटरली सिमेट्रिकल क्या होगा? द एनिमल कैन बी डिवाइडेड इंटू टू इक्वल हाफ्स, बाय मीन्स टू, एंड इट इज लैटरली डिवाइडेड। सो बायलैटरली सिमेट्रिकल मीन्स इट इज, इट कैन बी डिवाइडेड इंटू टू इक्वल हाफ्स लैटरली। सो कॉकरोचेस आर बायलैटरली सिमेट्रिकल एनिमल। देन बॉडी इज डॉर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड। देन दे आर ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स। ट्रिप्लोब्लास्टिक, अब ये क्या होता है ट्रिप्लोब्लास्टिक? ये भी हमने पढ़े हुए हैं। एनिमल्स आर ऑफ ऑन द बेसिस ऑफ जर्म लेयर, कौन कौन से होते हैं? डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक व्हेन टू जर्म लेयर्स आर देयर, कौन कौन से कौन से होते हैं जर्म लेयर्स? एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म। So that is diploblastic. And when three germ layers are there, then animals are triploblastic. Ectoderm, mesoderm and endoderm. So body wall is made up of three germ layer. So animals are known as triploblastic animals. So these cockroaches are triploblastic animal, means possess three germ layer. Ectoderm, mesoderm and endoderm. Then these animals are eucelomate, means they are true coelomate. Ab coelomate kya hota hai? Animals are on the basis of presence or absence of coelom, they are categorized as eucelomate or true coelomate and acoelomate. Acoelomate means coelom is absent or body cavity is absent. When body cavity is present, then animals are known as true coelomate or eucoelomate. So in these animals, body cavity is present. That's why they are known as eucoelomate and truly segmented animals. Truly segmented, abhi humne dekhe, linings are present on the body
And when we dissect the animal, these linings that are present over the body get coincide with the linings present inside the body of the animal. So these animals are segmented. Then body cavity is present, humne abhi dekhe. So that's why they are known as eucelomate. So this body cavity in cockroaches is known as hemocoel. Hemocoel means, heme means blood and coel means cavity. So the body cavity is filled with blood and that's why it is known as hemocoel. And blood is known as hemolymph. Why it is known as hemolymph? Hum aage iske circulatory system mein dekhenge. Now, about the color of cockroach. Kaisa hota hai color? Aapne sabne cockroach dekhe hue hain. Aur yahan par aap figure mein bhi dekh sakte hain. Cockroach is glistening brown or reddish brown in color. So that is about the external morphology. हमने इसमें क्या क्या देखे हैं, shape, size and color of the animal. Now about the exoskeleton. So body of the cockroach is protected by exoskeleton. हमने अभी देखे कि exoskeleton होता है इनमें और वो काइटीन से बना हुआ होता है. दैट्स वाई इट इज़ नोन एज काइटीनस एक्सोस्केलेटन. सो बॉडी इज वेल प्रोटेक्टेड बाय हार्ड कवरिंग एंड दैट इज हार्ड वैक्सी टफ एंड नॉन लिविंग एक्सोस्केलेटन इज देयर एंड इट इज मेड अप ऑफ नाइट्रोजिनस पॉलीसेकेराइड नोन एज काइटीन. कैसे बना होता है एक्सोस्केलेटन, मैं पहले भी बताई आपको, काइटीन. और काइटीन क्या होता है, इट इज़ नथिंग बट नाइट्रोजनस पॉलीसेकेराइड एंड विच प्रोवाइड स्ट्रेंथ एंड इलास्टिसिटी एंड सरफेस एरिया फॉर द अटैचमेंट ऑफ मसल्स. देन वी हैव ऑल्सो सीन दैट कॉकरोचेस आर सेगमेंटेड एनिमल. ईच बॉडी सेगमेंट ऑफ कॉकरोच is covered by four chitinous plates. अब इतने से cockroach का इतना छोटा segment और उसमें भी चार plates होते हैं, कैसे रहेंगे वो, आगे पीछे और दोनों जानिब. So four chitinous plates are there and namely they are known as dorsal tergum, ventral sternum and two lateral pleurons. जो डॉर्सल साइड होता है प्लेट या स्क्लेराइट उसे क्या कहते हैं, टर्गम. वेंट्रल साइड जो होता है उसे स्टर्नम कहते हैं और जो लैटरल साइड्स दोनों बाजू के साइड्स में होते हैं उन्हें प्लूरॉन कहते हैं. सो दैट इज अबाउट द एक्सोस्केलेटन. नाउ अबाउट द बॉडी डिविजन्स. So body is divided into three regions, head, thorax and abdomen. इसकी body को हम तीन हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं या इनको हम तीन हिस्सों में इसकी study कर सकते हैं. कौन कौन से हैं वो, head, thorax and abdomen. Then head is attached at right angles to thorax by a thin narrow movable neck or cervix. सो हेड क्या होता है, हेड इज अटैच एट द राइट एंगल्स. कैसे अटैच होता है वो, थोरैक्स से बाय थिन नैरो मूवेबल नेक. एक छोटी सी नेक होती है जिसे सर्विक्स भी कहा जाता है, जिसके थ्रू वो हेड थोरैक्स से जुड़ा होता है. तो इसके कौन से मेन डिविजन्स हो गए बॉडी के, हेड, थोरैक्स एंड एब्डोमेन. और हेड के बाद क्या आता है, थोरैक्स. लेकिन हेड और थोरैक्स को कौन जोड़ता है, नेक और सर्विक्स. सो वील स्टडी इन डिटेल अबाउट दी बॉडी डिविजन्स इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. सो दिस चैप्टर इज इम्पोर्टेंट
फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ नीट के लिए ये चैप्टर बहुत इम्पॉर्टेंट है।